हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आज की वीडियो में। आज के वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कैसे आप अपने पोको X3 फ़ोन में हाई फाई ऑडियो को आप कैसे चेक कर सकते हो अपने पोको X3 फ़ोन में। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो चलिए चलते हैं अपनी वीडियो की ओर। तो सबसे पहले आपको अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन कर लेना है। तो फ़ोन की सेटिंग को ओपन करने के लिए पहले आपको स्वैप कर लेना है। स्वैप करने के बाद आपको फिर से स्वैप करते रहना है। तो जैसे कि आप देखते हो हमने यहाँ पे स्वैप कर लिया। तो स्वैप करने के बाद आप देखते हो हमको यहाँ पे सेटिंग का आइकन जो कि शो हो जाता है। तो सिंपली में सेटिंग के आइकन पे क्लिक कर देते हैं। तो जैसे हम सेटिंग के आइकन पे क्लिक करते हैं तो आप जैसे हमारी सेटिंग है जो कि ओपन हो चुकी है। तो हम यहाँ पर चेक कर लेते हैं जो कि हमारा है हाई फाई ऑडियो। तो सिंपली जैसे हम यहाँ पर चेक कर लेते हैं इन सेटिंग्सों में। तो जैसे कि दोस्तों हम इन सेटिंग्स को हमने चेक कर लिया है तो हमें यहाँ पे ऑप्शन शो नहीं होता। तो सिंपली हम इसे ईजी तरीके से कर लेंगे। इसी तरीके से करने के लिए हमको सिंपली पहले सबसे ऊपर चले जाना है। ऊपर जाने के बाद हमको एक ऑप्शन दिया गया होता है जो कि है सर्चिंग सेटिंग। तो सिंपली हमें सर्चिंग सेटिंग पर क्लिक कर देते हैं। तो सर्चिंग सेटिंग पर क्लिक करने के बाद हमको यहाँ टच कर देना है एच को। तो कीबोर्ड हम जैसे टच करते हैं एच को तो हमारी एच की सेटिंग्स आगे शो हो जाती है। तो सिंपली आप दोस्तों यहाँ पर स्वैप कर लेते हैं। तो स्वैप करने के बाद आप देखो जो कि हमको यहाँ पर ऑप्शन शो होता है जो कि हाई फाई ऑडियो। तो सिंपली हम हाई फाई ऑडियो को क्लिक कर देते हैं। तो जैसे हम हाई फाई ऑडियो को क्लिक करते हैं तो हमको यहाँ ऑप्शन दिया था जो कि हाई फाई ऑडियो। सिंपली जैसे हमारी हाई फाई ऑडियो है वैसे चेक कर लेते हैं हम अपने पोको X3 फ़ोन में। तो आज की वीडियो हमारी यहीं पे ही समाप्त होती है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।